आज से भाई लोग दूसरों के वीडियो पे जाके कमेंट करना बंद कर दो कि यार मुझे वीएफएक्स दे दो, मोशन बैकग्राउंड दे दो, साउंड इफेक्ट्स दे दो। तो आप भी आपके वीडियो में एंगेजिंग साउंड इफेक्ट्स या वीएफएक्स लगाना चाहते हो, लेकिन आपको यही नहीं पता कि उसे फ्री में कहाँ से डाउनलोड करें, वो भी बिना कॉपीराइट के, ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना आए वीडियो में। सो दिस वीडियो इज फॉर यू। काफ़ी सारे क्रिएटर आपको बोलेंगे कि ये वाली वेबसाइट है, यहाँ से डाउनलोड करो, वहाँ से डाउनलोड करो, लेकिन जो ज़्यादातर वेबसाइट पेड वाली होती है और जो फ्री वाली होती है उनमें कॉपीराइट आने का खतरा होता है। बात तो सही है। तो आपका भाई किस लिए है, मैंने कर दिया है आपका इंतजाम। आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ मोर देन 100+ साउंड इफेक्ट्स एंड मोशन बैकग्राउंड प्लस वीएफएक्स और भी बहुत कुछ, जो आपके वीडियो को नेक्स्ट लेवल ऊपर लेके जाएगा। पहले आप इन सब का डेमो देख लो। अगर आपको इन्हें डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, और वहाँ पे मैंने लिंक को प्रोवाइड कर दिया है, जहाँ से आप इन सब वीएफएक्स, मोशन बैकग्राउंड और साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर तुम्हें वीडियो में वॉइस ओवर करना नहीं आता है तो तुम इस वाली वीडियो को देख सकते हो, नहीं तो साउंड इफेक्ट लगाने का कोई भी फायदा नहीं होगा। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, एंड चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।